ये क्या यार, ये काम क्यों नहीं कर रहा? पहले पानी मंगवाता हूँ, अब कुछ खाने के लिए मंगवाता हूँ। इतने पैसे मेरे पास थे नहीं, इसलिए मैंने अपनी ऑनलाइन शॉप से एक साधारण सा स्टोव खरीद लिया। कितना स्मार्ट हूँ मैं। आप लोग ऐसे मत देखिए, मुझे शर्म आ रही है। जब तक मैं खाना बनाऊं तब तक आप कुछ और कर लीजिए ना। मैं नहीं चाहता कि इन लोगों को मेरी ऑनलाइन शॉपिंग वाला सामान दिखे। ये स्किल तो लाजवाब है।